हेलो किड्स, मेरा नाम चिनू है और मैं एक टाइनी लिटिल बर्ड हूँ जिसका बिग बिग हार्ट है। सबको लगता है कि मैं स्मॉल हूँ, पर मुझे पता है कि ट्रू करेज साइज के बारे में नहीं होता है। मैं तुम्हें अपनी लाइफ से 3 अमेजिंग स्टोरीज सुनाती हूँ। फर्स्ट स्टोरी। एक दिन जंगल में फायर लग गई। सारे एनिमल्स भाग रहे थे, पर मैंने सोचा मैं स्मॉल हूँ पर मैं कुछ कर सकती हूँ। मैं रिवर पर उड़कर गई, अपनी बीक में पानी भरा और फायर पर डाल दिया। दूसरे एनिमल्स मुझ पर हंसे, पर मैंने गिव अप नहीं किया। स्लोली और भी बर्ड्स ज्वाइन हुए और साथ मिलकर हमने फायर बुझा दी। सब अमेज थे। मैंने सीखा कि इफ यू वॉक अलोन यू ओनली चेंज योर